Good morning, students. Now today, as a part of chapter number 2, electrostatic potentials and capacitance, we are going to learn about the potential energy of a system of charges. So in the last class, as I have told you, in this lecture we'll focus on the potential energy of a system. So what is the potential energy of a system? It is the potential energy of a system is equal to the amount of work done in assembling those charges to make a system to the total amount of work done in assembling those charges and bringing those charges from infinity to those respective locations. Now this is stored inside the system as potential energy. For better understanding, suppose there is no electric field. Agar ye is space ko dekhte hain, there is no electric field. Now there is one charge Q1 in infinity. Agar ek infinity mein there is a charge Q1 and this is our origin. Suppose this is our origin. Now this charge Q1, we have to bring it from infinity to point P1. Suppose a point P1 hai, वहाँ से हम चार्ज Q1 को लाएंगे, तो देयर इज डेफिनेटली सम अमाउंट ऑफ वर्क डन. लेकिन बिकॉज ये यहाँ पे कोई इलेक्ट्रिक फील्ड है ही नहीं जिसके अगेंस्ट में हमको काम करना है, तो वर्क डन विल बी ज़ीरो, है ना. ये Q1 को यहाँ से उस इन्फिनिटी से यहाँ लाने में कोई काम करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि यहाँ कोई इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं है. देयर इज नो इलेक्ट्रिक फील्ड. सो in bringing this Q1 from infinity, if there is no other charge here and there is no electric field, so it becomes, so there is no work done, so the first work done will be zero. Aur ye charge Q1 yahan pe aa gaya is point mein P2. ab humko dusra koi charge assemble karna hai. Suppose there is a charge Q2 here, usko bhi infinity se humko ek point P2 pe lana hai. Now this, there's certain amount of work has to be done because P1 is creating an electric field. इसके कारण P1 के कारण यहाँ पे कोई एक potential generate हो जाएगा P2 में, और इस potential के against में इस charge को लेके आना है. तो there's certain amount of work done. इसका हम derivation करेंगे. So first of all, you should first simply understand the potential energy of a system is equal to the amount of work done in assembling those system against the potentials of the individual charges, which is against the electric field. Okay, electric field created by individual charges. So let me define electrostatic potential energy. So electrostatic potential energy of a system of charges is the total amount of work done in assembling the various charges to their respective positions from infinitely large mutual separations. They are very इनका जो है सेपरेशन है बहुत ज़्यादा दूर दूर है, उनको वहाँ से उठा के यहाँ पर लाना है P1 P2 P3 में. अगर ये लोकेशन है तो इट क्रिएट्स अ सिस्टम. वट इज़ अ सिस्टम ऑफ चार्जेस? वैन दे हैव अ डिफाइंड लोकेशन. System of charges when they have defined locations. अगर ये है, suppose ये origin से R1 distance में है, ये origin से R2 distance में है, ये origin से R3 distance में, so they have a defined location. Now this becomes a system of charges, three charges P1, P2 and P3. So what is the amount of potential energy inside this system? That is what we need to calculate. So first of all, the first is potential energy of a system of two point charges. सबसे पहले हम calculate करेंगे potential energy of a system of two point charges. Now, so let us consider two points here. अभी ये एक point हम ये P1 and there's another point P2. दिस सर्टेन ओरिजिन जो हमने ऑलरेडी कंसिडर किया था. नाउ द P1 राइट नाउ इन द स्टार्टिंग दिस नो चार्ज, अभी कोई भी चार्ज कहीं पर भी नहीं है, सब चार्जेस जो हैं वो इन्फिनिटी में हैं.
Q1, Q2 जो भी हैं वो इन्फिनिटी में हैं। तो मैंने जैसे कि बताया कि Q1 को इन्फिनिटी से P1 में लाने के लिए हमको कोई काम नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे कोई इलेक्ट्रिक फील्ड है ही नहीं। इलेक्ट्रिक फील्ड होगा तभी तो उसके अगेंस्ट में काम करेंगे। नाउ दिस इज सपोज ओरिजिन एंड इट इज एट अ डिस्टेंस ऑफ R1। सो द अमाउंट ऑफ वर्क डन इन ब्रिंगिंग दिस Q1 फ्रॉम इन्फिनिटी टू दिस पॉइंट इज जीरो। फर्स्ट इज इन ब्रिंगिंग द Q1 चार्ज फ्रॉम इन्फिनिटी टू P1 द अमाउंट ऑफ वर्क डन इज जीरो। देखिए अब सेकेंड इज वी नीड टू कैलकुलेट द अमाउंट ऑफ वर्क डन इन ब्रिंगिंग दिस Q2 चार्ज फ्रॉम इन्फिनिटी टू दिस पॉइंट। नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल वो कैलकुलेट करने के लिए हम पोटेंशियल एट पॉइंट P2 बिकॉज ऑफ Q1 चार्ज कैलकुलेट कर लेते हैं। सपोज पोटेंशियल हियर पोटेंशियल V एट P2 इज इक्वल टू 1/4πε0 एंड सपोज दिस सेपरेशन हियर बिटवीन दिस टू पॉइंट्स इज से R12। इन दोनों के बीच का डिस्टेंस R12 है। तो सपोज दिस इज द सेपरेशन और बिकॉज ऑफ Q1 पोटेंशियल एट पॉइंट P2 इज 1/4πε0 Q1/R12। दिस इज द पोटेंशियल हियर। सो इफ आई नीड टू ब्रिंग दिस चार्ज Q2 फ्रॉम इन्फिनिटी टू दिस पॉइंट व्हाट इज द अमाउंट ऑफ वर्क डन। द अमाउंट ऑफ वर्क डन सिंस पोटेंशियल इट्सेल्फ इज वर्क डन पर यूनिट चार्ज, वर्क डन पर यूनिट चार्ज। सो व्हाट इज वर्क डन। वर्क डन इज पोटेंशियल इनटू चार्ज विच आई वांट टू ब्रिंग। जिस चार्ज को हम यहाँ लाना चाहते हैं उसको मल्टीप्लाई कर दें यहाँ के पोटेंशियल से तो वो हमको मिल जाएगा वर्क डन। सो वर्क डन हियर सपोज उसको मैं W2 बोलता हूँ। W2 इज इक्वल टू पोटेंशियल एट पॉइंट P2 दैट इज 1/4πε0 Q1/R12 मल्टीप्लाइड बाय द चार्ज विच आई एम ब्रिंगिंग। कौन से चार्ज को ला रहे हैं? Q2 को ला रहे हैं। सो दिस इज W2 टोटल वर्क डन। W1 प्लस W2 W1 जीरो है, W2 1/4πε0 Q2/R12 एंड दिस वर्क डन इज स्टोर्ड इन द सिस्टम एज पोटेंशियल एनर्जी U। दिस इज स्टोर्ड एज अ पोटेंशियल एनर्जी ऑफ दिस सिस्टम। सो व्हाट विल बी द पोटेंशियल एनर्जी ऑफ अ टू पॉइंट चार्ज सिस्टम 1/4πε0 Q1/Q2/R12। सो दिस इज द पोटेंशियल एनर्जी फॉर टू पॉइंट चार्जेस। नाउ वी नीड टू कैलकुलेट पोटेंशियल एनर्जी फॉर मोर देन टू पॉइंट चार्जेस, वो कैसे करेंगे। नाउ वी हैव हियर n चार्जेस, दिस इज अ सिस्टम ऑफ n चार्जेस। नाउ वी वॉन्ट टू कैलकुलेट द पोटेंशियल एनर्जी बिकॉज ऑफ अ सिस्टम ऑफ n पॉइंट चार्जेस। सो सपोज देर आर पॉइंट्स P1, P2, P3, Pn, दीज आर पॉइंट्स वेयर चार्जेस Q1, Q2, Q3 एंड Qn हैव बीन असेंबल्ड। ओके एंड नाउ द डिस्टेंस बिटवीन P1 एंड P2 इज R12, P2 एंड P3 इज R23, P1 एंड P3 इज R13। सिमिलरली डिस्टेंस बिटवीन P1 एंड Pn इज RP1, दिस इज R, सो दीज आर ऑल R, सो दीज आर द डिस्टेंस बिटवीन ईच अदर। नाउ कंसिडर अ पॉइंट, फर्स्ट केस
पॉइंट पी वन में हमने चार्ज क्यू वन को लाया कहाँ से? इन्फिनिटी से. सो अगेन डब्ल्यू वन विल बी ज़ीरो बिकॉज देर इज़ नो एक्सटर्नल फील्ड. इन्फिनिटी से सबसे पहले हमने क्यू वन को लाया तो कोई फील्ड नहीं है वहाँ पे. उसके बाद हमने क्यू टू को लाया तो क्यू टू को लाया तो डब्ल्यू टू हो जाएगा पोटेंशियल बिकॉज ऑफ पोटेंशियल बिकॉज ऑफ क्यू वन मल्टीप्लाइड बाय द चार्ज एट पॉइंट पी टू. यहाँ पे है क्यू टू. सो ये हो जाएगा वन अपॉन फोर पाई एप्सिलॉन नॉट क्यू वन क्यू टू अपॉन डिस्टेंस बिटवीन दिस टू इज आर वन टू. सो दिस इज डब्ल्यू टू. सो द वर्क डन इन ब्रिंगिंग चार्ज क्यू टू फ्रॉम इन्फिनिटी टू दिस पॉइंट पी टू इज दिस. ओके और आई राइट दिस एज के क्यू वन क्यू टू अपॉन आर वन टू. ओके सो दिस इज फर्स्ट वर्क डन. नाउ सेकेंड वर्क डन विल बी सॉरी दिस इज द सेकेंड वर्क डन. थर्ड वर्क डन विल बी इफ आई वॉन्ट टू ब्रिंग अ चार्ज Q3 नाउ टू पॉइंट P3. इसको हमको लाना है इन्फिनिटी से यहाँ पे. तो अब यहाँ पे देखिए ये यहाँ पे पोटेंशियल दो चार्जेस के कारण हो रहा है. एक Q1 के कारण होगा और एक Q2 के कारण होगा. तो देयर विल बी टू पोटेंशियल्स हियर. तो हम उसको पहले ऐड कर देंगे और उससे इसको चार्ज को मल्टीप्लाई कर देंगे. सो W3 will be potential due to Q1 and Q2. Q1 and Q2 multiplied by the charge Q3. तो ये हो जाएगा इसका P हो जाएगा K Q1 का Q1 upon R13 plus K Q2 upon R23. इन दोनों के बीच का डिस्टेंस क्या है? R23. This multiplied by Q3 which is K Q1 Q3 upon R13 plus K Q2 Q3 upon R23. Now I want to calculate potential. I want to bring charge Qn at this point. अब मैं Qn को यहाँ पे लाना चाहता हूँ. तो चल सपोज सेम लॉजिक लगाते हैं यहाँ पे. आप चार्जेस कितने हो गए? एक दो तीन. तीन चार्जेस के कारण जो पोटेंशियल होगा मल्टीप्लाइड बाय द चार्ज क्यू एन. ये हो जाएगा डब्ल्यू एन. सो डब्ल्यू एन विल बी तीन चार्जेस हैं के क्यू वन अपॉन आर वन थ्री प्लस के क्यू टू अपॉन आर सॉरी टू वन एन आर टू एन प्लस के क्यू थ्री अपॉन आर थ्री एन. दिस मल्टीप्लाइड बाय क्यू एन. अब मैं क्या करूँगा? सारे जितने भी वर्क डन है ये डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू डब्ल्यू थ्री डब्ल्यू एन इन सबको ऐड कर देंगे. तो कैसे करेंगे? लेट मी जस्ट रब दिस. सो दिस टोटल वर्क डन. ऑल राइट टोटल वर्क डन सी फॉर दिस वॉज ज़ीरो. फॉर सेकेंड वन इज के क्यू वन क्यू टू अपॉन आर वन टू. देन फॉर ब्रिंगिंग दिस चार्जेस के
Q1 Q3 upon R13 plus K Q2 Q3 upon R23 for bringing the nth charge, it will be K Q1 Qn upon R1n plus K Q2 Qn upon R2n plus K Q3 Qn upon R3n and so on. अगर जितने भी होंगे तो ये सब चीज़ होते जाएंगे ऐसे ही. सो एक जनरलाइज फॉर्मूला क्या हो जाएगा, अगर मैं ये के को बाहर निकाल लेता हूँ, इस के को मैं बाहर निकाल देता हूँ, के इज़ 1/4πε0, तो क्यों के बाहर निकाल दिया तो Q1 Q2 अपॉन R12 प्लस Q1 Q3 अपॉन R13 प्लस Q1 Qn अपॉन R1n प्लस Q2 Q3 अपॉन R23 प्लस Q2 Qn अपॉन R2n प्लस Q3 Qn अपॉन R3n. सो दो इट लुक्स वेरी टेडियस, बट जब आप सवाल हल करेंगे देन इट विल बी मच ईजियर फॉर यू टू कैलकुलेट दिस. सो लेट अस डू वन न्यूमेरिकल रिगार्डिंग दिस. नाउ दिस इज अ क्वेश्चन हियर, वी नीड टू कैलकुलेट द पोटेंशियल एनर्जी ऑफ दिस सिस्टम. यू कैन सी देर आर फोर पॉइंट्स ए बी सी डी इन विच चार्जेस प्लस क्यू माइनस क्यू प्लस क्यू माइनस क्यू दीज आर कैप्ट हियर. और ए बी का डिस्टेंस कितना है डी, बी सी का कितना डिस्टेंस कितना है डी. सो इट इज़ अ स्क्वायर ऑफ साइड डी और हमको इसका पोटेंशियल एनर्जी निकालना है. तो वी नो कि ए बी इज इक्वल टू डी, वट इज ए सी और वट इज़ बी डी, इनका भी डिस्टेंस हमको पता होना चाहिए. तो बाई ज्योमेट्री, अगर मैं ज्योमेट्री से करता हूँ, इनका डायगनल मैं अगर खींच देता हूँ दोनों का, सो वट इज बी डी, बी डी नाउ दिस इज अ राइट ट्राइंगल, राइट एंगल ट्राइंगल विथ साइड्स डी एंड डी. तो बी डी क्या होगा, डी स्क्वायर अंडर रूट डी स्क्वायर प्लस डी स्क्वायर में अंडर रूट 2d² यानी डी रूट 2. ये डिस्टेंस कितना हो गया डी रूट 2. सिमिलरली ये भी डिस्टेंस कितना हो जाएगा डी रूट 2. अब हमको सवाल करने में कोई ज़्यादा परेशानी नहीं होगी. बाय ज्योमेट्री ए बी इज इक्वल टू बी सी इज इक्वल टू सी डी इज इक्वल टू ए डी इज इक्वल टू डी एंड ए सी इज इक्वल टू बी डी इज इक्वल टू डी रूट 2. पहले तो ये चीज़ हम क्लियर कर लें. नाउ पहले चार्ज को लाने में कितना वर्क डन है, जब कोई भी और चार्ज नहीं है तो पहला चार्ज ये सपोज ए पॉइंट का जो चार्ज है प्लस क्यू, उसको इन्फिनिटी से यहाँ लाने में कितना वर्क डन है, उसको हम मैं W1 लिखूँगा एंड दैट इज इक्वल टू 0. सिंपल, बिकॉज देयर इज नो एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड जिसके अगेंस्ट में इस चार्ज को लाना है, तो पहला वाला तो 0 है. W2 वर्क डन इन ब्रिंगिंग चार्ज माइनस क्यू फ्रॉम इन्फिनिटी टू हियर इज इक्वल टू पोटेंशियल एट पॉइंट बी बिकॉज ऑफ प्लस चार्ज. ये है, मैं यहाँ पे उसको के लिखता हूँ, के क्यू, यहाँ पे चार्ज कितना है के क्यू और डिस्टेंस इन दोनों के बीच का डिस्टेंस है डी. ओके, के क्यू टू डी मल्टीप्लाइड बाय द चार्ज हियर, कौन से चार्ज को ला रहे हैं,
माइनस क्यू को, तो ये हो गया टोटल के क्यू स्क्वायर ऑन डी, और ये माइनस में हो गया बिकॉज एक चार्ज नेगेटिव है एक चार्ज पॉजिटिव है। ठीक है, तो ये हो गया कि हमारा वर्क सेकंड वर्क डन, ये इसको लाने के लिए क्या है। नाउ अब मैं सी वाले चार्ज को इन्फिनिटी से यहाँ ला रहा हूँ, यहाँ पे पोटेंशियल बिकॉज ऑफ प्लस भी क्यू चार्ज भी होगा और माइनस क्यू चार्ज भी होगा। तो लेट अस फर्स्ट फाइंड आउट द टोटल पोटेंशियल। टोटल पोटेंशियल, पहला पोटेंशियल बिकॉज ऑफ ए कितना होगा, के और चार्ज कितना है क्यू अपॉन ये डिस्टेंस है डी रूट टू, ये पोटेंशियल यहाँ का ये हो गया। यहाँ का पोटेंशियल क्या होगा, यहाँ तो नेगेटिव चार्ज है तो माइनस के क्यू अपॉन डिस्टेंस है डी, और इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ के चार्ज से जो कि है प्लस क्यू। तो ये हो गया, के को मैं बाहर निकाल लेता हूँ यहाँ पे, इसको ऐसे ही कैलकुलेट कर लेते हैं। लेट अस टेक के कॉमन क्यू कॉमन एंड क्यू स्क्वायर कॉमन डी कॉमन, सो ये हो गया वन अपॉन रूट टू माइनस वन, ये डब्ल्यू थ्री हो गया। दैट मीन्स इस चार्ज को यहाँ लाने के लिए हमको इतना काम करना पड़ेगा। अब सिमिलरली अब मुझे ये चार्ज लाना है W। अब यहाँ पे तीनों चार्ज का क्या पोटेंशियल है वो पहले निकाल लेता हूँ और उसको माइनस क्यू से मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो W4 इज इक्वल टू पहले बिकॉज ऑफ A ले लेते हैं, तो वो है के क्यू अपॉन डी बिकॉज ऑफ दिस के क्यू अपॉन डी, बिकॉज ऑफ B हो गया माइनस के Q अपॉन डी रूट टू, और इसके कारण में होगा प्लस के क्यू अपॉन डी और मल्टीप्लाइड बाय माइनस क्यू। ओके, अब यहाँ पे हम क्या करते हैं, सबसे पहले K को बाहर निकाला, माइनस क्यू स्क्वायर को बाहर निकाला क्योंकि माइनस को अंदर मैं नहीं डाल रहा हूँ, के क्यू स्क्वायर और डी को बाहर निकाला तो अंदर क्या बच गया, वन माइनस वन अपॉन रूट टू प्लस वन। ओके, नाउ दिस इज व्हाट वी हैव गॉट, डब्लू वन डब्लू टू डब्लू थ्री डब्लू फोर। अब इसको हम क्या करते हैं, ऐड कर देते हैं टोटल को, है ना। तो टोटल वर्क डन टोटल इज इक्वल टू ज़ीरो प्लस, यहाँ पे प्लस की जगह माइनस के क्यू स्क्वायर अपॉन डी, फिर प्लस के क्यू स्क्वायर अपॉन डी वन अपॉन रूट टू माइनस वन प्लस, अब प्लस की जगह फिर ये माइनस हो जाएगा, यहाँ पे माइनस में माइनस के क्यू स्क्वायर अपॉन डी टू माइनस वन अपॉन रूट टू। ओके, सो दिस इज टोटल वर्क डन, इसको सॉल्व करें एंड देन विल गेट द फाइनल आंसर। सपोज इसको मैं अभी मिटा देता हूँ। ओके, तो पहले जगह से हम के क्यू स्क्वायर अपॉन डी को कॉमन निकाल देते हैं, क्यू क्यू स्क्वायर अपॉन डी, तो पहले जगह पे बना माइनस वन, यहाँ बचा प्लस वन बाय रूट टू माइनस वन, यहाँ से क्या बचा माइनस टू प्लस वन अपॉन रूट टू। ओके, सो माइनस वन माइनस टू माइनस फोर,
Okay, so this is k q square upon d, you know, 1 by root 2 plus 1 by root 2, 2 by root 2 minus 4, है ना। इसको और सिंप्लीफाई आप कर सकते हो, इसको रूट टू, अगर रूट टू नीचे है उसको और करेंगे तो क्या होगा, रूट टू हटाना अगर मुझे तो क्योंकि स्क्वायर अपॉन डी टू माइनस फोर रूट टू अपॉन रूट टू। ओके, और के क्यू स्क्वायर अपॉन डी, इफ आई मल्टीप्लाइड बाय रूट टू ऊपर नीचे तो ये हो जाएगा टू रूट टू माइनस फोर इंटू टू अपॉन टू, 2 जा, और ज़्यादा सिंप्लीफाई नहीं करेंगे, इट बिकम्स रूट टू माइनस 4। ओके, हाँ यू कैन एंड योर आंसर हियर ऑल्सो, दैट्स इट। ओके, so that was all about the potential energy of the system in the absence of external electric field. Next time we'll do the same thing in the presence of external electric field. Thank you.